हेलो भाई लोग, तो कैसे हैं आप सब? मेरे को तो अच्छा होंगे। तो मिलते हैं एक इंट्रो के बाद, उसके बाद बताएंगे क्या कहानी है आपका। मेरा हाउस बनने लगा था, तो हाउस बनने के समय पे मैं नई वीडियो बना पा रहा था, और ऐसा भी कांड था कि मैं वीडियो नहीं डाला था क्योंकि व्यू भी नहीं आ रहे थे मेरे वीडियो पे। ये सब छोड़ने वाला था, फिर भी आज इतना कोशिश के बाद मतलब इतनी नहीं होता वो बहुत ज़्यादा करने के बाद एक नहीं होता स्किन जग गया आज गेम खेलने का। इसलिए मैं खेल रहा हूँ 3 दिन के बाद गेम प्ले। देख सकते हैं मेरे फ्रेंड तो हीरो पे चले गए हैं। एक तो 8 स्टार के उस पे चले आया, देख सकते हैं, और 9 स्टार इसको मिल गया है CS में। देखते हैं कैसा होगा मेरा टेस्ट। तो चलते हैं CS रिंग खेलते हैं, क्या होता है CS रिंग में देखते हैं। तो इतने दिन के बाद आया मेरा, तो आप सब व्यू नहीं कर, लाइक नहीं होता वीडियो पे, नहीं व्यू आता क्या ना। मैं वीडियो बनाना छोड़ दिया था, लेकिन आज बहुत कुछ करने के बाद फिर से स्टार्ट किया हूँ। तो कृपया आपसे बहुत ज़्यादा गुजारिश है भाई लोग, फुल सपोर्ट दिखा है इस वीडियो पे। मेरा वीडियो सही से नहीं बन पा रहा है इस कारण कि मेरा आईडी खुला चुका था, तो आपको मालूम ही होगा। वाली आईडी जाके आप सर्च नहीं मार सकते, नहीं आ रहा। तो चलते हैं, गेम प्ले स्टार्ट करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लोग जानते हैं गेमिंग रूम नहीं मेरा, तो थोड़ा साउंड लगा हुआ तो नहीं मेरी सॉरी। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। क्यों नहीं स्टार्ट हो रहा है CS रैंक यार? मैं दिन के बाद आ रहा हूँ, फोन मत खराब करो यार। अरे BS रैंक पहले चालू होता है मेरे पास। ऐसा ही रैंक चलता है। इतने दान के बाद BS रैंक खेलते हैं, तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन बहुत डिफिकल्ट के बाद बहुत मतलब नहीं होता वो घर की प्रॉब्लम के साथ ही मैं वीडियो बना रहा हूँ। फुल सपोर्ट करें भाई लोग, वीडियो को फुल सपोर्ट चाहिए मेरे को, क्योंकि नहीं हुआ तो मैं अगर मतलब इसमें मैं 15 दिन तक वीडियो नहीं डालूंगा। 15 दिन में मतलब 100 व्यू और 50 लाइक नहीं आ पाए तो मैं नहीं वीडियो बनाऊंगा भाई। 15 दिन पे देखता हूँ, देखता हूँ 22 सब्सक्राइबर है ना मेरे, तो देखता हूँ मैं क्या होता है। 50 लाइक्स उसके बाद 100 व्यू, देखते हैं आप आ रहा है क्या। उसके बाद ही मैं वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो नहीं बना सकता भाई, क्योंकि दूसरा ऐसा वीडियो हो गया तो वीडियो मैं नहीं कर रहा आज कैसे जो मैंने खेलने के लिए, तो कैसे भी अपने भाई को पढ़ा दिया है। तब देखो मैं कैसा वीडियो डालता हूँ के लिए फ्री सपोर्ट दिखा दीजिए। मैं तो वीडियो बनाने में तो मैं नहीं करूँगा। सप्ताह में 2 वीडियो है, अगर मेरा 100 सब्सक्राइबर पूर गया तो न्यू मैप है यार, 2 घंटे तो उधर बहुत बंदे उठे थे, इस कारण में इधर चलाया मैं।
अभी मेरे को डर है क्योंकि मैं बहुत दिन के बाद आया हूँ फिर कैसे भी करके मेरे को भैया करना ही होगा, तो आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा मैच में। समझ सकते हैं क्या बोल रहा है क्या? Interactive's here. सही मिल गई। Interactive's here. Resources here. I want it, thanks. भाई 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 Resources here. दो बंदा खड़ के बात का मैं रात हो गया यार। कितने मिनट पूरे हुआ? 6 मिनट बेकार। लोग भी चलते हैं, देखते क्या हो रहा है। अरे मेरे को मैच समझ आया, गेम पहले समझ ही नहीं आ रहा है, तो मैं क्या करूँ? हमारा चल तो एक तो हैंडल निकला यार, जो छत्तर पे मार नीचे नोड़ा, जो छत्तर पे मारता हूँ मैं। देख लो छत्तर पे पूरा सोच गया तो ना लगा होगा तो फिर इसका नहीं भाई वो हमारा भी कोई नो नो लेकिन खेल ले यार, बॉट फायर लेकिन खेल रहे यार। बॉट जैसे फायर करता है वैसे ही मैं खेल रहा हूँ यार। स्वाद आता है नहीं ऐसा होता क्या करें बेटे, ये फिल्म पे तो लगता है मेरे से सही चल जाएगा। वो पे थोड़ा सही चल रहा है, देखते नहीं क्या होता तो ऐसा ना हो यूट्यूबर निकल जाएगा। प्रैंक कर रहा हूँ मेरे साथ, नो इंटरनेट पे नहीं प्रैंक कर रहा हूँ मेरे पे। ऐसा मेरे को लग रहा है कि बंदा पे सही से नहीं चल रहा। अब क्या हुआ इनकी क्या? ओ भाई मैं गया हूँ मैं पढ़ा आना गया। तोड़े यार मूव लगने खेल लो मॉडर्न मेरे को नहीं समझ में मेरे मतलब कि
पल्ली नहीं फट रही है बहन की बॉडी। दिन के बाद ऐसा नहीं होता है। कुछ दिन के बाद और आता तो मैं भाई क्या है यार। और डिजिटल डिजिटल से और ऐसा मेरे को ये फिर भी रात को नहीं बना रहा हूँ। रात को 2:30 बजे वीडियो बनता है। टेंशन कमाने बनाया है वीडियो में तुम उन्होंने कहा टेंशन रहता तो रात को नींद में पड़ता ऐसा ही मारो है। मैं सब करूँगा आपको तो क्या ज्ञान मेरे को क्यों करना हेवी बहन की बात नहीं कर रहा तो बैंक कैसा होगा कहीं यार। नहीं यार मैं मार देता यार किससे ना मैं मार देता ओ भाई मत्थे तो पड़ गई एक शॉट वो भी 2 कैसे पड़ गए यार। और हम लोग यार वैसे ही चल रहा है इनके दोनों हाथ बराबरी का तो मैच चल रहा है। ये तो रेड था पूरी पूरी जान ओ नहीं कहता भाई मैच आ रहे धीरे धीरे फोन कर रहा है मेरा नहीं कहता भाई साइड है ना इनके लौट छोटे वाली भाई तो ये मैंने 49 एचपी को ठोक दिया मैंने इनकी लोडी को मस्त गया बड़े लोग भी मस्त गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट में तब तक के लिए भाई बाय।